الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن الکاظمیہ عراق کا قدیم ترین علاقہ ہے۔ بغداد کی تعمیر سے بھی بہت پہلے یہ شہر موجود تھا اور اس کا نام شونیزیہ تھا۔ عربی میں اس کا مطلب ہے سیاہ اناج۔ امام موسیٰ کاظم کی شہادت 183 ہجری میں ہوئی تو آپ کو اسی جگہ پر دفن کیا گیا۔ یہ جگہ اس وقت سے الکاظمیہ کے نام سے مشہور ہے، اس کا مطلب ہے ایسا آدمی جسے اپنے غصے پر قابو حاصل ہو۔ امام محمد تقی جواد نے 219 ہجری میں وفات پائی، ان کی تدفین بھی اسی مقام پر ہوئی۔ ان روضوں کے اطراف میں ایک شہر آباد ہو گیا، اس جگہ کو الکاظمین اور الجوادین کہا جاتا ہے۔ صحن میں داخل ہوتے ہی ان مقامات کا تقدس زائرین کو ایسے ہیجان اور فرط عقیدت سے دوچار کرتا ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے۔ سونے اور چاندی کی منقش ٹائلوں پر قرآنی آیات کندہ ہیں۔ امام موسیٰ بن جعفر کو امام الکاظم بھی کہا جاتا ہے، آپ کے جد رسول خدا تھے۔ امام موسیٰ کاظم امام جعفر صادق کے صاحبزادے ہیں اور امام زین العابدین کے پوتے ہیں۔ بغداد کے جنوب مغرب میں واقع ہے، اس کا فاصلہ بغداد سے 105 کلومیٹر ہے۔ کربلا ایک صوبہ ہے، اس کے نزدیک 4 صوبے اور ہیں، بغداد، بابل، نجف اور کوفہ۔ کربلا کے اطراف باغات ہیں اور ان باغات کو سیراب کرنے کے لیے ایک نہر موجود ہے جسے نہر الحسینیہ کہا جاتا ہے۔ کربلا دریائے فرات کے مغربی کنارے پر واقع ہے، یہ عراق کے قدیم شہروں میں سے ایک ہے۔ اس سرزمین کی تاریخ بابل کے زمانے سے موجود ہے۔ زمانہ قدیم میں اس کا نام قرب الایلیا تھا، اس کو کور بابل کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ اس آبادی کے چھوٹے چھوٹے دیہات تھے، اس مجموعی آبادی کا نام قر بابلیا تھا۔ اس میں موجود قصبوں کے نام نینوا، الغازریہ، شط الفرات، امارا اور ماریا تھے، اور بعد میں اس کا نام کربلا ہوا اور اسے الکرب و بلا بھی کہا جاتا تھا۔ کربلا کا وجود قبل اسلام اور زمانہ قدیم سے موجود تھا، یہاں پر السامیون کی قوم آباد تھی۔ کربلا کو آج دنیا میں جو عزت و شرف حاصل ہے، اس کی بنیادی وجہ جگر گوشہ بطول، نواسہ رسول اور ان کے اہل بیت اور اصحاب کی شہادت ہے جو 10 محرم 61 ہجری میں اس مقام پر واقع ہوئی۔ وہ کون سے عوامل تھے کہ امام حسین مدینے سے نکلنے پر مجبور ہوئے؟ امام حسین کا مدینے سے نکلنا نہ تو خود غرضی پر مبنی تھا اور نہ شر و فساد پر۔ وہ صرف اس لیے نکلے کہ امت رسول میں جو خرابیاں پیدا کی جا رہی تھیں ان کی اصلاح ہو اور سیرت رسول برحق کو زندہ کرے۔ مدینے سے مکے کا سفر 250 میل ہے۔ آپ نے 3 شعبان بروز جمعرات سفر کا آغاز کیا اور 5 دن میں یہ مسافت طے کی۔ مدینے سے روانگی کے وقت آپ اپنے نانا اور اپنی والدہ گرامی کے مزار سے رخصت ہوئے۔ آپ جانتے تھے کہ اب مدینہ واپس نہیں آئیں گے۔ آپ مدینے سے مکے تشریف لائے، حج کو عمرے میں تبدیل کیا۔ آپ نہیں چاہتے تھے کہ حرمت کعبہ مجروح ہو۔ 8 ذی الحج منگل کے دن آپ مکے سے روانہ ہوئے۔ راستے میں صفا، تغیم، ذات عراق
हाजिर और जरूद की मनाजिल तय करते हुए जब मकाम सालबिया पहुंचे तो आपको अपने भाई मुस्लिम इब्न अकील और हानी इब्न उरवा की शहादत की खबर मिली। ये हुसैन की पहली कुर्बानी थी जो राय खुदा में उन्होंने पेश की। रस्ते में सुनी जब खबर मुस्लिम हानी, मुंह ढाप के रोया असदुल्लाह का जानी। सदमे से मुसाफिर को लुहू हो गया पानी, फरमाते थे अफसोस बिरादर की जवानी, आज उनके जो गुजरी वो हमारे लिए कल है, मुस्लिम की शहादत हमें पैगाम अजल है। इसके बाद मंजिल जबाला बतन अकीक से होते हुए जब सरात की मंजिल पर पहुंचे तो आपने मुहर्रम का चांद देखा। जूहस्म की मंजिल पर हुर का लश्कर आपके रास्ते में मजाहिम हुआ। हुर ने आपके काफिले को आगे जाने से रोका। आपने कहा हम गाजरिया या शफिया की बस्ती में उतर जाते हैं। हुर न माना। इमाम कुछ आगे बढ़े तो एक सरजमीन आई। आपने वहां के लोगों से दरियाफ्त किया कि इस जगह का क्या नाम है। लोगों ने बतलाया करबला। आप घोड़े से उतर गए, फरमाया यही हमारी मंजिल है। खैमे नस्ब कर दिए गए। एक जानिब अहले बैत के खैमे थे, जनाब कासिम इब्ने हसन, जनाब अबुल फजल अब्बास, जनाब अली अकबर और इमाम जैनुल आबिदीन के खैमे भी यहीं नस्ब किए गए। यहीं एक जगह नमाज के लिए वक्फ थी जिसे मेहराब हुसैन कहा जाता है। दरियाए फरात रिजवानिया के मकाम से निकलता है। इसकी एक नहर मुसैब से होती, हिंदिया के मकाम से गुजरती, हिल्ला के करीब से होती हुई अलकफल के मकाम तक चली जाती है। माजी में जिस वक्त वाकया करबला पेश आया उस वक्त रिजवानिया से एक नहर निकलती थी जो सद्दुल हिंद तक दरिया से अलग बहती थी। यही वो नहर है जिसके करीब वाकया करबला पेश आया। आज इस नहर का वजूद करबला में नहीं है, लेकिन एक नहर का वजूद है जो रोज़े हुसैनी से काफी फासले पर वाकया है और इसे नहरे हुसैनी कहा जाता है। मौज तेरी ए वाय नहरे अलकामा, एक मश्क पानी के लिए अब्बास के शाने कटे, नदी लहू की बह गई ए वाय नहरे अलकामा। हुर यजीद की फौज का सिपा सालार था। एक मंजिल पर हुर और उसके लश्कर के पास पानी का जखीरा खत्म हो गया था। इमाम हुसैन को खबर हुई तो आपने हुक्म दिया कि हुर और इसके लश्कर को पानी से सैराब किया जाए और लश्कर के जानवरों को भी पानी पिलाया जाए। थी यही फसल, यही धूप, यही गर्म हवा। ठंडे पानी पे गिरे हुर के रुफका, तिश्ना कामों का ये मजमा था कि मिलती न थी जा। सक्के भर भर के कटोरों को ये देते थे सदा, भाइयो आओ जो पानी की तलबगारी है, चश्मे फैज़ हुसैन इब्न अली जारी है। ये हुसैन का वो हुस्न सलूक और अखलाक था जिसने हुर की जिंदगी को मुनकलिब कर दिया। हुर नादिम व शर्मसार अपनी गर्दन झुकाए और अपने हाथ पुश्त से बांधे हुए हुसैन के खैमे की तरफ चला। हुसैन को खबर हुई। हुर ने देखा कि चले आते हैं पैदल शब्बीर, दौड़कर चूम लिए पाए शहे अर्श सरीर। शह ने छाती से लगाकर कहा ए बातौकीर, मैंने बख्शी, मेरे अल्लाह ने बख्शी तकसीर। मैं रजामंद हूं, किस वास्ते मुस्तर है तू, मुझको अब्बास दिलावर के बराबर है तू। हुर ने जनाब हुसैन से दरखास्त की कि वो अपनी गलती के इजाले के लिए
आपकी तरफ से जंग करना चाहता है। हुर मैदान जंग में गए, जख्मी होकर घोड़े से गिरने लगे तो इमाम हुसैन को आवाज दी। हुर की सदा सुनकर आप हुर की नुसरत के लिए कत्लगाह में पहुंचे। क़िबला रू कीजिए लाशा मेरा ए क़िबला दीन, पढ़िए यासीन के अब है ये दमे बाज़े पसीन। कूश नज़दीक है ऐ बादशाह अर्श नशीन, लीजिए तन से निकलती है मेरी जान हजीन। बात भी अब तो ज़बां से नहीं की जाती है, कुछ उड़ा दीजिए मौला मुझे नींद आती है। मुसैब एक छोटा सा कस्बा है, करबला से तकरीबन 40 किलोमीटर के फासले पर है। हजरत मुस्लिम इब्न अकील के साहिबजादों सैयद मोहम्मद और सैयद इब्राहिम के मज़ारात हैं। हजरत मुस्लिम बिन अकील सफीर इमाम हुसैन थे। आप इमाम हुसैन का खत कूफियों के नाम लाए थे। ये साहिबजादे इस सफर में आपके साथ थे। मुस्लिम की शहादत के बाद ये बच्चे कैद कर दिए गए और बाद में इन्हें शहीद कर दिया गया। हजरत औन की मरकद करबला से 10 किलोमीटर के फासले पर है। जनाब जैनब के साहिबजादे और जाफर तैयार के पोते हैं। आपका सिन उस वक्त 9-10 बरस का था। जनाब जैनब ने इनको अपने भाई पर कुर्बान कर दिया। हजरत अब्बास का हरम मुतहर इमाम हुसैन के रोजे से 350 मीटर के फासले पर है। इमाम हुसैन और हजरत अब्बास दोनों रोजों के दरमियान एक कुशादा सहन है जिसमें दो रोया खजूर के दरख्त हैं। हजरत अब्बास इमाम हुसैन के छोटे भाई और अली मुर्तजा के फर्जंद हैं। आपकी वालिदा गिरामी का नाम उम्मुल बनीन है। आपका ताल्लुक कबीला बनी कलाब से था। आपके 4 फर्जंद थे, ये सब करबला में शहीद हुए। अबुल फजल अब्बास के रोजे का सहन बहुत वसी है। सहन के 8 दरवाजे हैं। बाब इमाम हसन, बाब इमाम हुसैन, बाब साहिबुज़्ज़मान, बाब इमाम मूसा इब्न जाफर, इनका रुख मगरिब की तरफ है। बाब अमीरुल मोमिनीन और बाब इमाम रजा, इनका रुख मशरिक की तरफ है। बाबुर रसूल जिसको बाब क़िबला कहा जाता है, इसका रुख जुनूब में है। शिमाल में एक दरवाज़ा है जिसे बाब इमाम जवाद कहा जाता है। कब्र मुतहर के ऊपर गुंबद है और उसको भी खालिस सोने से बनाया गया है। गुंबद के अंदर मीनाकारी की गई है, सोने से आयात कुरान कंदा की गई हैं। आप दुनिया में तशरीफ लाए, आपने आंखें नहीं खोली थीं कि अली ने कहा हुसैन को बुलाओ। हुसैन के हाथों में अब्बास को दिया और आंखें खोली। हुसैन ने अपने बाबा से सवाल किया कि आपने मेरे भाई का क्या नाम रखा। कहा अब्बास। अब्बास के मानी हैं बिफरा हुआ शेर। आपको कमरे बनी हाशिम और बाबुल हवाइज भी कहा जाता है। आपकी तरबियत दामान अली और दामान हसन हुसैन में हुई। आपका अखलाक फजल अदब इल्म शजात बेमिसाल था। आपने इमाम हुसैन को बड़ा भाई नहीं आका समझा। इमाम हुसैन ने भी आपसे हर मरहले पर सलाह मशवरा किया। इमाम हुसैन को जब भी कोई मुश्किल होती हजरत अब्बास बढ़कर भाई का साथ देते। 60 हिजरी में इमाम हुसैन ने मदीने से सफर का आगाज किया। हजरत अब्बास को सामान सफर तैयार करने का हुक्म दिया। आपने हुक्म की तामील की। वालिदा गिरामी उम्मुल बनीन ने आपको हिदायत की कि मेरे 3 बेटे भी तुम्हारे हमराह जा रहे हैं। मैंने जिंदगी भर फातिमा जहरा के घर की कनीजी की है। हुसैन पर अगर कोई वक्त आए अपनी जान को हुसैन की जान से अजीज न रखना। की अर्ज मेरे जिस्म पे जिस वक्त तक है सर, मुमकिन नहीं है ये कि बढ़े फौज बद गोहर। तेरे खिंचें जो लाख तो सीना करूं सिपर, देखें उठा के आंख ये क्या ताब क्या जिगर। सावंत हैं पिसर असद जुलजलाल के, गर शेर हो तो फेंकते आंखें निकाल के। आशिक गुलाम खादिम देरीना जानिसार फरजंद भाई जीनत पहलू वफा शियार, रात रसा मुती नमूदार नामदार जर्रार यादगार पिदर फख्र रोजगार। ये तमाम सिफात आप में वक्त वाहिद में मौजूद थी।
करबला में खानदान रसालत का हर फर्द नुमाइंदगी कर रहा था। हसन की नुमाइंदगी कासिम कर रहे थे, हुसैन नाना की नियाबत कर रहे थे, हुसैन की नियाबत अली अकबर कर रहे थे, अब्बास अली मुर्तजा की नियाबत कर रहे थे। सुबह आशूर का सूरज तुलू हुआ। सवाल ये था कि हुसैन की छोटी सी फौज का अलम किसे नसीब हो। हुसैन ने जनाब जैनब से मशवरा किया कि बहन, ये अलम का ओहदा सुपुर्द करने का वक्त है, तुम्हारा क्या मशवरा है? बोली बहन कि आप भी तो लें किसी का नाम। है किस तरफ तवज्जो सरदार खास वाम, कुरान के बाद है तो बस आपका कलाम। गर मुझसे पूछते हैं शह आसमा मकाम, शौकत में कदम शान में हमसर कोई नहीं, अब्बास नामदार से बेहतर कोई नहीं। हुसैन ने अली अकबर से कहा कि चाचा को बुलाओ और कहो कि फुफी ने याद किया है। अब्बास आए, हाथों को जोड़े, हुजूर शाह जाओ बहन के पास, ये बोला वो दी पना। जैनब वहीं अलम लिए आई बइज्जो जा, बोले निशां को लेके शहे अर्श बारगाह, इनकी खुशी है जो रजा पंज तन की है। लो भाई लो अलम, ये इनायत बहन की है। अब्बास फौज हुसैनी के अलम बरदार हो गए। अलम हर तरह से अब्बास का है। नजफ की समत देख कर कहा, मुंह करके सुए कब्र अली फिर किया खिताब, जर्रे को आज कर दिया मौला ने आफताब, ये अर्ज खाकसार की है या अबू तराब, आका के आगे हूं मैं शहादत से कामयाब, सर तन से इब्ने फातिमा के रूबरू गिरे, शब्बीर के पसीने में मेरा लहू गिरे। हुसैन की लाडली और चहेती बेटी सकीना ने अपने अम्मू जान जनाब अब्बास से पानी की ख्वाहिश की। ये वो पानी है कि जिसका जिक्र कुरान में है कि हमने हर चीज को पानी से खल्क किया है, और आज आले रसूल पर फौज यजीद ने पानी बंद कर दिया। अब्बास मुस्कुरा के पुकारे कि आओ आओ अम्मू निसार, प्यास से क्या हाल है बताओ। बोली लिपट के वो के मेरी मश्क लेते जाओ, अब तो अलम मिला तुम्हें पानी मुझे पिलाओ, तोहफा न कोई दीजिए ना इनाम दीजिए, कुर्बान जाऊं पानी का एक जाम दीजिए। हजरत अब्बास मैदान में गए, जंग की तराई तक गए, मश्क सकीना को भरा, खैमा गाए हुसैनी की तरफ पलट रहे थे कि दुश्मनों ने आपका एक शाना जुदा किया, मश्क को दूसरे हाथ से थामा, आपका दूसरा बाजू भी जुदा हुआ, मश्क सकीना बह गई, चेहरे तमाम गर्द गरीबी से अट गए, दो हाथ क्या कटे कि सभी हाथ कट गए। सूरह तौबा में इरशाद है, बेशक अल्लाह ने मोमिनीन से उनकी जानो माल को जन्नत के इवज खरीद लिया, वो अल्लाह की राह में लड़ेंगे, कत्ल करेंगे और कत्ल हो जाएंगे, ये सच्चा वादा है, इसका जिक्र कुरान तौरात और इंजील में भी मौजूद है। तिल्ले जैनबिया, ये वो मकाम बुलंद है जहां जनाब जैनब ने अपने भाई को जंग करते देखा था। जनाब जैनब जब असीर होकर करबला से कूफे की तरफ रवाना होने लगी तो आपने खानदान रिसालत के सब्र व इस्तिकामत की तारीख को आगे बढ़ाने का आज़म किया। एक मौके पर आपने अपने भतीजे हुसैन इब्ने अली के फर्जंद सैयद सज्जाद को मुखातिब करके कहा, ए फर्जंद, क्यों दिल गिरफ्तार होते हो? मेरी नजरें उस आने वाले वक्त को देख रही हैं जब तुम्हारे बाबा की कब्र का निशान यहां होगा, और ये वो अजीम शान निशान होगा जहां जायरीन के हुजूम होंगे जो हुसैन की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करेंगे, दुरूद व सलाम की दुआओं से उन्हें हर वक्त याद किया जाता रहेगा। जरीहे मुबारक में बाएं जानब छह माह के शीरखार अब्दुल्ला बिन हुसैन आराम फरमा रहे हैं, जिन्हें अली असगर
और باب الحوائج भी कहा जाता है। दाएं जानिब अली अकबर आराम कर रहे हैं। आपकी उम्र 18 बरस थी। आपकी वालिदा उम्मे लैला थी। आप शबीए रसूल थे और खानवादा रसालत के पहले शहीद। दाई जानिब शहदाए करबला दफन है। हुसैन जब मदीने से रवाना हुए तो आपके साथ एक बड़ी तादाद थी, मगर रोजे आशूर इस जमात में सिर्फ 72 अफराद बाकी रह गए थे। आपके असहाब ने सब्र इस्तिकामत का वो मुजाहरा किया कि हुसैन ने कहा कि मुझे वो असहाब मिले जो मेरे बाबा अली मुर्तजा को भी न मिल सके। हजरत अब्बास, हबीब इब्न मुजाहिर, हुर और जनाब औन के अलावा तमाम शहदाए करबला इसी मकाम पर दफन हैं। इसीलिए इस जगह को गंज शहीदा कहा जाता है। अपने असहाब से खिताब करते हुए फरमाया, जो सूरत हाल पेश आई है वो तुम देख रहे हो। यकीनन दुनिया का रंग बदल गया है और उसकी नेकी रुखसत हो चुकी है। उसमें कुछ बाकी नहीं रह गया है सिवाय उस थोड़ी सी तरी के जो पानी बह जाने के बाद किसी बर्तन में बाकी रह जाती है, और एक पस्त जिंदगी जो जहरीली घास की मानंद है। क्या तुम नहीं देखते कि हक पर अमल नहीं होता, बातिल से अलहदगी इख्तियार नहीं की जाती। इस सूरत में मोमिन यकीनन खुदा की मुलाकात का आरजूमंद होता है। मेरे नजदीक तो मौत में शहादत की नेमत है। इन जालिमों के दरमियान जिंदा रहना वबाल जान है। रोजा इमाम हुसैन में बाएं जानिब हबीब इब्न मुजाहिरुल असदी की जरी मुबारक है। आप सहाबी रसूल हजरत अली के दोस्त और कबीला बनी असद के सरदार थे। करबला में शहीद हुए और बनी असद के लोगों ने आपको दफन किया। रवाक में हजरत इब्राहिम उल मुजाब की जरी है। आप इमाम मूसा काजिम के पोते हैं और वाकया करबला के बाद आपको यहाँ दफन किया गया। ये मकाम शहादत है। इमाम हुसैन ने सजदा आखिर अदा किया। आगाज हयात इंसान का पहला झगड़ा सजदे पर हुआ। सन 61 हिजरी 10 मुहर्रम असल आशूर इमाम हुसैन ने वो सजदा किया कि रहती दुनिया तक बातिल का सर झुका दिया और हक को सर बुलंद कर दिया। इकबाल ने कहा, उनकी जीरी थी गुयाद लाओ इलाओ, उनकी अज खूनश भी रुयाद लाओ इलाओ, उनकी बख्शाद भी यकीनों रो यकीन, उनकी लर्जद अज सुजूद उ जमीन। वो जो तेग के नीचे लाइला कहे, जिसके खून से लाइला नमू पाए, वो बे यकीनों को यकीन देने वाला है, जिसके सजदे से जमीन कांप गई। हुसैन वारिस आदम थे, वारिस नूह थे, वारिस मूसा थे, वारिस ईसा थे, वारिस इब्राहिम, वारिस मोहम्मद थे। गिरते ही सजदा किया, जलती जमीन पर पेशानी को रखकर आवाज दी, खुदावंदा तू मेरा सहारा है, हर तकलीफ में और हर उम्मीद का मरकज है। जो कुछ कहना है तुझी से अर्ज करता हूं, इसलिए कि मैं किसी और को जानता ही नहीं कि जिससे तुझे छोड़कर लौ लगाई जाए। यकीनन सारी नेमतें तेरी मिल्कियत हैं, सारी भलाइयों का मरकज तू ही है, हर हाल में तू ही आखिरी जाए बना है। मैं तेरी कजा पर राजी हूँ, तेरे अम्र को तस्लीम करता हूँ, तेरे इम्तिहान में साबिर हूँ, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। हे बेपनाहों को पनाह देने वाले, मेरी मदद कर। परवरदिगार, मैंने अपने वादे को पूरा किया, तू अपने वादे को पूरा कर। सजदा खत्म हुआ, सर नहीं उठा, सर उठाया गया। हाय हुसैन मुसलह अफकार मरहबा, हाय हुसैन मुसलह अफकार मरहबा।